हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। वेलकम टू माय चैनल नोएडा इन्वर्टर एसी रिपेयर। दोस्तों, आज हमारे पास एक ये ब्लू स्टार का पीसीबी है इन्वर्टर का। ये रिपेयर होने के लिए आया है। इसमें वहाँ पर साइड पर कमी ये थी कि ये कंप्रेसर हमारा जैसे ही स्टार्ट होता है एकदम तुरंत बंद हो जाता है। आउटडोर का फ़ैन होता है और ये कंप्रेसर हमारा एक साथ चलता है दोनों, तो ये जो हमारा पहले बंद हो जाता है, ये एरर देने लग जाता है। P4 का एरर आ रहा है इसमें। देखते हैं इसको ऑन करके कि इसमें क्या कमी है, कोशिश करेंगे इसे ठीक करने की। तो हम इसमें पहले ही पावर सप्लाई ऑन कर देते हैं इसकी। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें पावर आ गई है। अब इसको हम स्टैंड बाई से रिलीज करेंगे। ये हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो गया है लगने के बाद। ये इसमें एरर आया हमारा F5 का। F5 एरर आ गया है इसमें। ये हमारी एलईडी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये ब्लिंक कर रही है। यहाँ पर ये एरर दे रही है। डिस्प्ले पे F5 का एरर आ गया है। अब हम इसको देखते हैं। सप्लाई इसकी बंद करते हैं। सप्लाई इसकी बंद कर दी है हमने। डिस्प्ले को साइड करके हम इसमें देखते हैं कि इसमें क्या कमी हो सकती है। अब इसका F5 का जो ये एरर है इसमें, ये हमारा है ब्लू स्टार में जो होता है ये ड्राइव फेस एरर होता है, कंप्रेसर ड्राइव फेस एरर। अब हम इसको देखेंगे। ये जो हमारा एरर है ये आईपीएम से रिलेटेड एरर है। अब इसको फाइंड करने की कोशिश करेंगे कि इसमें क्या दिक्कत आ गई, आईपीएम को ड्राइव मिल रही है नहीं मिल रही है, या आईपीएम ख़राब है हमारा। मैं आपको समझा देता हूँ। ये मेरे पास एक आईपीएम का सीमेटिक डायग्राम है, इसका इंटरनल स्ट्रक्चर है इसमें। इसके अंदर ये 6 IGBT होते हैं, हमारे 6 मॉसफेट होते हैं। हमारा MCU जब सिग्नल देगा, जब इसको ड्राइव देगा, तो इसमें ये इंटरनली तभी इनके बेस पर हमारे या गेट पर ये इसके ड्राइव आएगी, और ये जब हमारा ऑन होगा ये बारी बारी से फेस हमारा इसमें आएगा। आईपीएम में UVW बाहर निकलेगा, कंप्रेसर चलेगा। अब आप इसमें देख सकते हैं ये हमारे यहाँ पर हमने इसमें 6 हमारे सिग्नल MCU ये आउटपुट करेगा। 3 हाई के होंगे, 3 लो के होंगे। अब इसमें जो हमारे पीसीबी में कमी होगी वो या तो हमारे यहाँ से यहाँ तक ये जो हमारे सिग्नल जा रहे हैं, या तो ये नहीं जा पा रहा है इनमें से कोई सा सिग्नल, क्योंकि कंप्रेसर स्टार्ट होता है और तुरंत 1-2 सेकंड के बाद बंद हो जाता है, 2-3 सेकंड में। तो इसका मतलब या तो इसको सिग्नल नहीं मिल रहा। अगर सिग्नल हमारे प्रॉपर मिल रहा है तो फिर हम इसको देखेंगे कि फिर या तो हमारा आईपीएम अगर ख़राब होगा तो फिर हमें आईपीएम बदलना पड़ेगा। तो चूँकि आईपीएम बदलने से पहले हम अपने ये सिग्नल चेक करेंगे। सिग्नल के बीच में जो भी हमारा कंपोनेंट है, कैपेसिटर है या हमारे रजिस्टर है, इसको हम चेक करेंगे कि कहीं ये तो ख़राब नहीं है। आप देख सकते हैं ये मेरे पास आईपीएम का स्ट्रक्चर है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसको समझने के लिए, क्योंकि अभी हम आईपीएम पे बात नहीं कर रहे, केवल इसके ड्राइव फेस की बात कर रहे हैं। तो हम इसके बारे में अभी ज़्यादा विस्तार से बात नहीं करेंगे। आज हम केवल इसको फाइंड करेंगे कि ये हमारे हाई और लो के सिग्नल प्रॉपर आ रहे हैं या नहीं आ रहे। और ये हम बिना जो हमारा एक UVW टेस्टर आता है उसके बिना करेंगे। इसी से हमें पता लग जाएगा। हम अपने ये यहाँ से चेक करेंगे, अगर हमारे यहाँ पर ये ठीक है तो फिर तो हमारा ये आईपीएम ही ख़राब है, इसमें तो कोई शक की बात ही नहीं है। तो आप देख सकते हैं, अगर आपको चाहते हैं इसका स्क्रीनशॉट लेना तो ले सकते हैं। इसके बाद फिर हम अपने पीसीबी में कंपोनेंट को चेक करते हैं। हम चेक करेंगे सबसे पहले हमारी ये 6 रजिस्टर लगी हुई हैं, 6 के 6 इसमें भी हमारी लगी हुई होंगी आईपीएम के पास में कहीं पर। तो ठीक है, फिर देखते हैं इसको।
सबसे पहले हम अपना ये हीट सिंक इसका हटा लेते हैं। ये आप देख सकते हैं इसकी हीट सिंक हमने हटा ली है। अब जो मैंने आपको बताया था कि हमारे MCU से, जो हमारा ये MCU है, ये हमारा MCU है, इससे जो ये हमारे हाई के और लो के जो सिग्नल आ रहे हैं इस रजिस्टर के थ्रू होते हुए पहले ये रजिस्टर पर आएंगे, उसके बाद हमारे IPM में जाएंगे। हाई साइड में हो या लो साइड में हो, लेकिन उससे पहले इन्हें एक रजिस्टर से होकर गुजरना पड़ता है। अब हम इसकी देखेंगे रजिस्टर कहाँ पर है हमारी। आप ये देख सकते हैं ये हमारा MCU है और ये हमारी इसकी IPM की हमारी यहाँ पर ये पिने हैं लो साइड की। तो लो साइड में जहाँ पर भी हमें 6 रजिस्टर मिल जाएं या 3-3 एक जैसी रजिस्टर होंगी, वही हमारी सिग्नल की रजिस्टर होंगी। इसकी सबसे बड़ी पहचान यही है कि हमारी जो 6 हमारी जो रजिस्टरें होंगी वो सेम होंगी। सिग्नल की रजिस्टर पहचानने का सबसे आसान तरीका है IPM के पास हो या IPM की लाइन में लो साइड की तरफ जा रही हों, जो हमारी 6 वो होंगी। अब आप इसमें देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके दिखा दूं। पहले हम इसकी सफाई कर लेते हैं, थोड़ी सी गंदा हो रहा है। मैं थोड़ा इसको जूम कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो जाए। आप देख सकते हैं ये यहाँ पर इसमें 3 रजिस्टरें तो ये हैं, 1 2 3 और 3 रजिस्टरें ही हैं, 1 2 3। इनमें 3 हाई की हैं, 3 लो की हैं। हम इन रजिस्टरों को चेक करेंगे कि इनमें से कौन सी ठीक है, कौन सी ख़राब है, या ये ठीक है या नहीं है। तो मैं मल्टीमीटर को रजिस्टर मोड पर लगा लेता हूँ। अब देख सकते हैं ये 3 रजिस्टर हैं हमारी। ये मैंने इसको मल्टीमीटर को रजिस्टर मोड पे लगा लिया। सबसे पहले इसकी रजिस्टर चेक करूँगा। ये हमारी 100 ओम की रजिस्टर है, ठीक है। ये हमारी 100 ओम की रजिस्टर है, ये भी ठीक है। ये हमारी 100 ओम की रजिस्टर है, ये भी ठीक है। अब हम इधर आ जाते हैं। ये हमारी 100 ओम की रजिस्टर है, ठीक है। ये हमारी 100 ओम की रजिस्टर है, ये भी ठीक है। ये हमारी आ रही है 2.4 मेगा ओम, ये शो कर रहा है इसमें, आप देख सकते हैं मीटर में 2.4 मेगा ओम। ये रेजिस्टेंस नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर ये 100 ओम की रजिस्टर है सारी लगी हुई। तो सबसे पहले हमें, जो मैंने आपको बताया था, जो हमारी ये रजिस्टर हैं, हमें यहाँ पर इसमें फॉल्ट मिल गया है। ये जो हमारी रजिस्टरें हैं, इन रजिस्टरों में एक हमारी 100 ओम की ये रजिस्टर यहाँ पर लगी हुई हैं, लेकिन इनमें एक रजिस्टर यहाँ पर हमारी 2 मेगा ओम में चली गई है, जो कि नहीं होनी चाहिए। ये 100 ओम की रजिस्टर होनी चाहिए, क्योंकि ये 6 की इनकी मैंने आपको बताया कि सेम होंगी। सिग्नल की जो हमारी रजिस्टर होती है वो बिल्कुल सेम उसकी होती है।
तो अभी हम पहले इसको बदलेंगे, देखते हैं कि ये हमारा काम करता है नहीं करता। ये हमने रजिस्टर यहाँ पर लगा दिया है। पहले इसको साफ़ कर लेते हैं यहाँ से। देखते चेक करके यहाँ पर कितनी रीडिंग शो करता है ये हमारा। ये हमारी सोम अब ये ठीक बता रहा है। ये 99.5 ये भी सोम सही बता रहा है। ये भी हमारा सही बता रहा है। तो ये रजिस्टर हमने बदल दिया है फ्रेंड्स। अब इसको चलाकर देखेंगे हम कि चलता है नहीं चलता है, क्योंकि सबसे पहली कमी जो हमारी थी वो हमें दी गई कि मैं आपको बता दूं, कभी भी अगर फेस ड्राइव का एरर आए इन्वर्टर एसी में, इन्वर्टर पीसीबी में, कभी भी फेस ड्राइव का एरर आता है अगर, तो आपको सबसे पहले इसके सिग्नल वाली लाइन को चेक करना है। जो हमारे सिग्नल आता है अगर, तो आपको सबसे पहले इसके सिग्नल वाली लाइन को चेक करना है। जो हमारे सिग्नल एमसीयू से इसको ड्राइव करने के लिए जाते हैं, इसका मतलब ये है कि ये ड्राइव करेगा, आईपीएम को ड्राइव भेजेगा कंप्रेसर को चलाने के लिए, आईजीबीटी ऑन करने के लिए। तो अगर इसके बीच की ही रजिस्टर ख़राब हो जाएगी या इसमें ही सिग्नल हमारा नहीं जा पाएगा तो ड्राइव कहाँ से करेगा। तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि हमारे सिग्नल वाले इस रास्ते में कोई रुकावट तो नहीं आ रही है किसी प्रकार की, कोई रजिस्टर या कोई कंपोनेंट तो हमारा ख़राब नहीं है। अभी हम इसकी हीट सिंक लगा लेते हैं पहले, क्योंकि बिना हीट सिंक लगाए फ्रेंड्स नहीं चलाना चाहिए कंप्रेसर को। कई भाई मेरे ऐसे करते हैं कि वो चला देते हैं, फिर वो आईपीएम ख़राब हो जाता है। हीट सिंक का लगाना ज़रूरी है। बिना हीट सिंक लगाए कभी भी कंप्रेसर को ऑन ना करें। इसके बाकी स्क्रू हम बाद में लगा लेंगे। अभी हमने इसकी हीट सिंक यहाँ पर अपने टाइट कर दी है। पहले इसको चला कर देखेंगे कि चलता है नहीं चलता हमारा। ये हमने अपना डिस्प्ले यहाँ रख दिया है। पीसीबी को ऑन करेंगे, क्योंकि हमें इसे तुरंत चेक करना है। तो इसके लिए हमने इसको पहले रिमोट से हम इसको ऑफ़ करके वहाँ से पावर सप्लाई बंद करेंगे बोर्ड से, मेन बोर्ड से। क्योंकि स्टैंड बाय से रिलीज़ करने पर अगर हम रिमोट से रिलीज़ करते हैं तो हमारा कंप्रेसर इस बोर्ड में तुरंत चल जाता है। अब हम इसको स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं। आप आवाज़ सुन सकते हैं, कंप्रेसर हमारा चल गया है। मोटर भी चल गई है हमारी, फैन मोटर आउटडोर की।
मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारी आउटडोर की फ़ैन मोटर है जो ये चल रही है। कंप्रेसर की आवाज़ भी मैं आपको सुना देता हूँ। आप सुन पा रहे होंगे कंप्रेसर की आवाज़। तो दोस्तों आपने देखा कितनी आसानी से हमने इसको फाइंड कर लिया है। इसको बंद कर देते हैं क्योंकि अभी हमने इसके आईपीएम के स्क्रू नहीं लगाए हैं हीट सिंक से, इसीलिए हमने इसको अभी बंद कर दिया है, ज़्यादा देर नहीं चला सकते। तो फ्रेंड्स आपने देखा ये जो मेरे पास मैंने ये अपना खुद बना के रखा हुआ है, इसका सीमेटिक डायग्राम आईपीएम का। कोई भी आईपीएम हो, फंडा सबका एक ही होता है, पिनें आगे पीछे हो सकती हैं। अब हमने इसमें क्या किया था, हमने सिर्फ अपनी एक यहाँ की रजिस्टर चेंज करी थी। ये हमारी केवल एक रजिस्टर की वैल्यू बढ़ने की वजह से हमारा इतना बड़ा एरर आ रहा था कि हमारा कंप्रेसर नहीं चल पा रहा था। 1 या 2 सेकंड हमारा कंप्रेसर चल रहा था, उसके बाद बंद हो जाता था। तो आपके पास भी अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम आती है या मैं आपको बताऊं, अभी हम बहुत जल्द अपना कोर्स लॉन्च करने वाले हैं, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। अगर आप लोग हमसे सीखना चाहते हैं, हम बिल्कुल एडवांस लेवल का कोर्स आपको सिखाएंगे। रिपेयरिंग हमारे पास पीसीबी रिपेयरिंग के लिए भी आती हैं। हमारे यहाँ प्रैक्टिकल होता है, ऐसा नहीं है कि खाली हमारे यहाँ थ्योरी होती है, थ्योरी के साथ साथ हमारे यहाँ प्रैक्टिकल भी चलता है। आपने हमारी वीडियो देखी होंगी, आप उसमें भी देख सकते हैं कि हम किस तरीके से समझाते हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं कि वीडियो में हम बिल्कुल नहीं ओपन कर सकते कुछ भी चीज़, ऐसा सीक्रेट सबका होता है। इसलिए अब हमने सोचा है कि हम बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में, बहुत ही कम प्राइस में एक कोर्स लॉन्च करेंगे, जिससे कि जो भी हमारे भाई सीखने के इच्छुक हैं, जो भी सीखना चाहते हैं, वो पैसे की वजह से, ज़्यादा पैसे की वजह से, ज़्यादा फ़ीस की वजह से वो नहीं सीख पाते, इसलिए हमने बहुत ही कम प्राइस में ये कोर्स हम लॉन्च करने वाले हैं बहुत जल्द। ये लगभग अक्टूबर के आसपास तक हम कर देंगे लॉन्च, उसी की तैयारियां चल रही हैं दोस्तों। अगर आप भी काम सीखना चाहते हैं हाई लेवल का कोर्स, अब मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रहा, क्योंकि हमारे यहाँ पर आप काम सीखोगे तो यहाँ पीसीबी भी रिपेयर करोगे, क्योंकि ज़्यादातर हमने देखा है इंस्टीट्यूटों में क्या होता है कि थ्योरी बता दिया कि प्रैक्टिकल के लिए अब कहीं और चले जाओ, किसी दुकान पर काम कर लो, कुछ कर लो, ऐसा कुछ बताते हैं। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ पर आप थ्योरी करने के बाद में हम आपसे यहाँ पर प्रैक्टिकल करवाएंगे। अपने यहाँ पर हमारे यहाँ पर बहुत पीसीबी आती हैं रिपेयर होने के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।